राजशेखर रेड्डी साहब के दौर से हम बोलते आए हैं और मैं राजशेखर रेड्डी साहब को हर वक्त याद करता हूं क्योंकि वो एक हमदर्द शख्स थे। और अगर कोई कहता है कि हम कांग्रेस के करीब थे तो मैं ये कहना चाहता हूं कि हम कांग्रेस के करीब राजशेखर रेड्डी की वजह से थे, उनके अखलास की वजह से थे, उनकी मोहब्बत की वजह से थे, उनके हमारे लिए हमारे मसाइल को हल करने की वजह से थे। हम राजशेखर रेड्डी साहब के बेशक करीब थे, हमारे काम करते थे। ओवैसी ने अपने सर उसमें मंथली पेंशन 4000 देंगे बोले, मंथली एम्प्लॉयमेंट अलाउंस भी देंगे बोले। सर आई वॉज रीडिंग द न्यूज पेपर सर, so in that it was written that the required amount would be 70,000 sir, but sir I want to correct sir, as per my calculation I might be wrong. I'm not saying that I'm perfect, I might be wrong. Kindly you give the right figures as per my homework, my research.